Okay, good morning, all of you. Again, I want to discuss some more questions based on this Gauss divergence theorem, right? Previous lecture में मैंने एक example, एक question बता दिया था Gauss divergence theorem के based, है ना? आज मैं second question discuss कर रहा हूँ, तो this is actually, है ना? Questions based on this Gauss divergence theorem. Gauss divergence theorem. Okay. So write down the question directly. Question is what? Evaluate this surface integral of a vector dot n cap ds. Okay, where f vector is equal to this xi cap minus yj cap plus z square minus 1 k cap and s is a closed surface, s is a closed surface bounded by the planes, bounded by the planes, this z equal to 0, z equal to 1, and the cylinder, this x square plus y square equal to 4, cylinder x square plus y square. ओके बच्चों, दोबारा मैं क्वेश्चन बता दूं, है ना? मैं गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम के बेस्ड क्वेश्चन बता रहा हूं, ठीक है ना? अपने हमें क्या करना है, दिस सरफेस इंटीग्रल एफ वेक्टर डॉट एन कैप डी एस निकालना है, राइट? जहां पे एफ वेक्टर वेक्टर पॉइंट फंक्शन है, एक्स आई कैप माइनस वाई जे कैप प्लस जेड स्क्वायर माइनस वन के कैप, एस क्लोज सर्फेस है बाउंडेड बाय प्लेन जेड इक्वल टू जीरो टू जेड इक्वल टू वन एंड द सिलेंडर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू फोर, है ना? अच्छा, एंड ऑल्सो वेरीफाई दिस आगे है, एंड ऑल्सो verify Gauss divergence theorem, right? Gauss divergence theorem. Okay बच्चों, तो सबसे पहले तो मुझे calculate करके बता देना है कि इसकी value, ठीक ना, इसकी value क्या है, calculate करके इसकी value find out करना है, right? फिर मुझे surface integral और volume integral के बीच में surface integral भी निकालना है, volume integral भी निकालना है, right? और दोनों की value को बराबर बता देना है, equal कर देना है. ओके बच्चों, क्लियर है? ओके, तो सॉल्यूशन में लेट अस स्टार्ट फ्रॉम हियर. ओके, वी नो दैट व्हाट दिस, वी नो दैट बाय गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम, बाय दिस गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम क्या जानते हैं बच्चों, हम गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम से क्या जानते हैं कि दिस सरफेस इंटीग्रल ऑफ एफ वेक्टर डॉट एन कैप डी एस is equal to volume integral of divergence of a vector dv. मैंने बोला था ना, कभी कभी direct surface integral निकालना थोड़ा सा, है ना, tedious हो जाता है. उसके लिए हम क्या करते हैं, surface को direct volume में convert कर देते हैं इस relation से और integration निकाल लेते हैं, तो value मेरे पास आ जाती है. ठीक है बच्चों, तो इसको calculate करने के लिए मैं direct right hand side से बात करता हूँ. तो फॉर राइट हैंड साइड हियर वी नीड व्हाट, दिस डाइवर्जेंस ऑफ एफ वेक्टर. हमें सबसे पहले डाइवर्जेंस ऑफ एफ वेक्टर की जरूरत है. तो डाइवर्जेंस ऑफ एफ वेक्टर मींस व्हाट, आई डेल अपॉन डेल एक्स प्लस जे डेल अपॉन डेल वाई प्लस के डेल अपॉन डेल जेड डॉट एफ वेक्टर में क्या हो जाएगा, तो दिस इज एक्स आई कैप माइनस वाई जे कैप प्लस जेड स्क्वायर माइनस वन के कैप, है ना, डाइवर्जेंस की प्रॉपर्टी अगेन, राइट? सो दिस होल वैल्यू विल बी इक्वल टू व्हाट, से डेल अपॉन डेल एक्स ऑफ एक्स प्लस डेल अपॉन डेल वाई माइनस वाई, ओके, प्लस डेल अपॉन डेल जेड ऑफ जेड स्क्वायर माइनस वन. ऑन सॉल्विंग दिस, दिस इज वन माइनस वन प्लस टू जेड. So this value is equal to 2z. Divergence of f की value क्या हो गई, 2z हो गई बच्चों, clear है? Okay,
So putting this value on the right hand side here, right? So here we will get what? Okay. So this say volume integral of divergence of F vector dv here will be equal to what? Okay. Just wait, bachcho. Divergence of F ki jagah pe maine kya rakh diya? 2z. Theek hai? Aur volume integral mein kya hota hai? Dx dy dz. Volume integral mein kya hota hai? Dx dy dz. To main values decide kar lu to z ki value directly is given what? Z ki value kya di gayi apne ko? It is from 0 to 1, hai na? Yahan se y ki value kya ho jayegi? Y ki value kya ho jayegi? Dekho, actually main agar cylinder banau, hai na? Ye actually cylindrical surface diya hai mujhe. To cylindrical surface mein mujhe kya diya hai? Dekh lo aap 2 minute ke liye. Right? This is x, y and this is z axis. Right? So z axis. Okay. तो x square plus y square equal to 4 एक circle को represent करता है, x square plus y square equal to 4 circle को represent करता है, और circle कहाँ से कहाँ तक? Z equal to 0 to Z equal to 1, right? तो यहाँ पे Z equal to 1 है, तो यह Z equal to 1 के लिए और Z equal to 0 के लिए, right? थोड़ा सा इसका structure clear बनाना, right? Z equal to 0, तो ये एक cylinder represent कर रहा है, here Z equal to 0, here Z equal to 1. और ये सर्कल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? दिस इज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू 4. तो जेड की वैल्यू तो 0 टू 1 वेरी हो गई, राइट? बेस में मैं देखता हूं, बेस में एक्स वाई प्लेन में देखता हूं, तो एक वेरिएबल कांस्टेंट में, सॉरी, एक लिमिट कांस्टेंट में और एक लिमिट वेरिएबल में. तो वाई की वैल्यू में बात करूं तो वाई स्क्वायर इक्वल टू वहां से क्या हो जाएगा? दिस इज 4 माइनस एक्स स्क्वायर, देन वाई विल बी इक्वल टू व्हाट? प्लस माइनस स्क्वायर रूट ऑफ 4 माइनस एक्स स्क्वायर, राइट? वाई की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगी इसमें? प्लस माइनस 4 माइनस एक्स स्क्वायर रूट में. एंड एक्स विल बी वेरी फ्रॉम प्लस माइनस 2. एक्स कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा? ठीक है, एक्स की वैल्यू माइनस 2 से लेकर के प्लस 2 तक वेरी करेगी. क्लियर है बच्चों? ओके. तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन अगर मैं यहाँ पे रख देता हूँ, है ना, क्योंकि वॉल्यूम इंटीग्रल में हमें पूरा सॉलिड लेना है, राइट? पूरा. ओके. सो तो दिस विल बी इक्वल टू व्हाट? से x की वैल्यू क्या? माइनस 2 टू 2, राइट? y की वैल्यू माइनस दिस 4 माइनस एक्स स्क्वायर टू 4 माइनस एक्स स्क्वायर प्लस. एंड z इज व्हाट? फ्रॉम दिस 0 टू 1, देन 2z dx dy dz. क्लियर है बच्चों? वॉल्यूम इंटीग्रल में, है ना, एक वॉल्यूम इंटीग्रल में कन्वर्ट हो गया, तो वॉल्यूम इंटीग्रल में पूरा हम टोटल सॉलिड ले रहे हैं, राइट? ओके. सो ऑन दिस इंटीग्रेटिंग दिस वी गेट व्हाट? देखो, 2 को बाहर ले लो आप, राइट? दिस इज माइनस 2 टू 2, दिस इज माइनस 4 माइनस एक्स स्क्वायर टू 4 माइनस एक्स स्क्वायर. ओके. हियर इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू जेड, व्हाट विल बी दिस? तो दिस इज जेड स्क्वायर बाय 2 एंड वैल्यू ऑफ जेड इज फ्रॉम 0 टू 1, देन डी एक्स डी वाई. सिंपल ट्रिपल इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टी से बच्चों, राइट? सिंपल ट्रिपल इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टी से मैंने इसको ऐसा कर दिया. ओके, राइट? ओके. ऑन पुटिंग द वैल्यू हियर ये वैल्यू मैं उठा के आगे रख दूंगा. सो अगेन दिस विल बी इक्वल टू व्हाट? 2 टाइम्स माइनस 2 टू 2, राइट? एंड इंटीग्रेशन ऑफ माइनस 4 माइनस एक्स स्क्वायर टू 4 माइनस एक्स स्क्वायर, राइट? ये क्या हो जाएगा? 1 बाय 2, 0 पे 0, तो 1 बाय 2, है ना, सिंपल 1 बाय 2. एंड दिस इज व्हाट? डी एक्स डी वाई. ओके. 2 टू गेट कैंसल. क्लियर है? राइट. ओके. तो फाइनली दिस विल बी माइनस 2 टू 2 माइनस 4 माइनस एक्स स्क्वायर टू 4 माइनस एक्स स्क्वायर dx dy, है ना? ये x के फॉर्म में है, मतलब ये y की लिमिट है. सो ऑन इंटीग्रेटिंग दिस विथ रिस्पेक्ट टू y, तो द सेम थिंग हियर कैन बी रिटन एज माइनस 2 टू 2, राइट? अब इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू y, तो दिस विल बी y एंड लिमिट विल बी फ्रॉम माइनस 4 माइनस एक्स स्क्वायर टू 4 माइनस एक्स स्क्वायर एंड dx, है ना, राइट? मैंने y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर दिया. फिर से ये इंफॉर्मेशन रख दिया बच्चों, तो
minus 2 to 2, okay, on putting this value. So this is 4 minus x square, minus minus plus again, 4 minus x square dx. So this will be 2 minus 2 to 2 is square root of 4 minus x square dx. और अगर आप डेफिनेट इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टी जानते हैं तो डेफिनेट इंटीग्रल में क्या होता है, माइनस ए टू ए एफ ऑफ एक्स डी एक्स इक्वल टू कितना हो जाता है, दिस इज टू टाइम्स जीरो टू ए एफ ऑफ एक्स डी एक्स. मीन्स इसको मैं और लिख सकता हूँ, टू टू जा फोर, जीरो टू टू, जीरो टू टू, देन स्क्वायर रूट ऑफ फोर माइनस एक्स स्क्वायर डी एक्स, है ना. सिंपल डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टी है, उससे हो जाएगा. ओके राइट. ठीक है. सो फाइनली दिस से यू कैन से हम बेसिकली क्या निकाल रहे थे, दिस सरफेस इंटीग्रल ऑफ एन कैप डी एस विथ गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम यूज ऑफ राइट. तो दिस डाइवर्जेंस ऑफ ए वेक्टर राइट, दिस विल बी व्हाट, इक्वल टू डाइवर्जेंस ऑफ ए वेक्टर, एंड दिस डाइवर्जेंस ऑफ ए वेक्टर हियर विल बी फोर टाइम्स इंटीग्रल टू 0 टू 2 स्क्वायर रूट ऑफ 4 माइनस, तो 4 कैन बी रिटर्न्स टू स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डी एक्स राइट. और ये हमने इंटीग्रेशन के फार्मूले में पढ़ा होगा बच्चों, मैं क्लियर कर देता हूँ. दिस इज रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डी एक्स की वैल्यू क्या हो जाती है, x बाय टू रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर बाय टू एंड साइन इनवर्स x, है ना. ये चेक कर लेना फार्मूला. ओके तो ऑन अप्लाइंग द सेम फार्मूला हियर, है ना, ये फार्मूले को मैं अप्लाई कर दूंगा यहां पे राइट. ओके माइनस की जगह प्लस, ठीक है. फार्मूला अप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, दिस विल बी इक्वल टू 4 ओके एक्स बाय टू राइट, ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर मीन्स 4 माइनस एक्स स्क्वायर रजिटिज प्लस ए स्क्वायर, ए की जगह 2 है तो ए स्क्वायर यानी 4 बाय टू एंड दिस इज व्हाट, साइन इनवर्स एक्स, साइन इनवर्स एक्स अपान ए, साइन इनवर्स एक्स अपान ए सॉरी, ठीक है कोई बात नहीं. साइन इनवर्स एक्स अपान ए मीन साइन इनवर्स दिस इज एक्स अपान टू ओके, एंड द लिमिट हियर विल बी फ्रॉम 0 टू 2. ये फार्मूला रिकॉल कर लेना, दिस इज है ना फॉर ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डी एक्स. ओके पूरी वैल्यू उठा के रख दूंगा मैं यहां पे, ठीक है. ऑन पुटिंग द वैल्यू हियर लिमिट रख दो राइट, अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, 4 को बाहर रखा मैंने ओके. 2 जैसे मैं यहां पे रखूंगा तो 4 माइनस 4 विल बी 0, कंप्लीट विल बी 0. 2 यहां पे रख दूंगा, साइन इनवर्स 1, साइन इनवर्स 1 कितना होता है बच्चों, पाई बाय 2 राइट. तो इधर तो कितना हो गया, 4 बाय 2 इंटू पाई बाय 2, फ्रॉम हियर इट इज 4 बाय 2 इंटू पाई बाय 2, क्लियर है. ओके 0 रख दूंगा, इस 0 के कारण 0, साइन इनवर्स ऑफ 0 0, तो टोटल क्या हो जाएगा, माइनस 0. सॉल्व कर लूंगा, 2 2 जा 4, द आंसर हियर इज 4 पाई. पूरी वैल्यू सॉल्व कर लूंगा तो टोटल आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, 4 पाई, क्लियर है. तो अभी तो मैंने गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम की मदद से मैंने बता दिया कि ये पूरा का पूरा जो सरफेस इंटीग्रेशन था इसकी वैल्यू कितनी है, 4 पाई. लेकिन इसी बात को मैं अब जस्टिफाई कर दूंगा, वेरीफाई कर दूंगा. तो वेरीफाई करने के लिए अब मैं सरफेस इंटीग्रेशन का खुद का कॉन्सेप्ट यूज करूंगा, ठीक है ना. अभी तो मैंने वॉल्यूम इंटीग्रल में कन्वर्ट करके और वॉल्यूम इंटीग्रल की मदद से वैल्यू बता दिया कि इक्वल टू 4 पाई है. नाउ हियर अगेन आई विल यूज द कॉन्सेप्ट ऑफ व्हाट, सरफेस इंटीग्रल. ओके बच्चों, और सरफेस इंटीग्रल के कॉन्सेप्ट से मैं बता दूंगा कि ये पूरा का पूरा इंटीग्रेशन किसके बराबर है, 4 पाई के. तो 4 पाई के बराबर है, इट मींस व्हाट, गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगी बच्चों, क्लियर है. लेट अस सी, देखो यहां पे आपको जैसे क्लियर है ये पूरा सरफेस है राइट, ये वाई एक्सिस था, ये पूरा सिलेंडर, देखो पूरा सिलेंडर राइट, पूरा सिलेंडर कंसीडर करो. सिलेंडर को कितने सरफेस में मैं ब्रेक कर सकता हूँ, तो मैं 3 सरफेस में ब्रेक कर सकता हूँ. यहाँ पे मैं इसको एस वन बोल दूँ राइट, ये वाला जो सरफेस सर्कुलर सिलेंडर कंसीडर कर लो. सिलेंडर का ऊपर का सरफेस, ऊपर का सरफेस क्या होता है, सर्कल राइट. और सेम बेस का सर्कल, बेस का सरफेस ये एस टू हो गया, ये भी सर्कल है राइट. और ये कर्व्ड वाला पोर्शन जो यहां से केवल ये वाला पोर्शन बचेगा, से दिस एस थ्री ओके. मैंने पूरे सिलेंडर को 3 सरफेस में बांट दिया,
ऊपर का सरफेस S1, नीचे बेस वाला सरफेस S2, और रिमेनिंग जो बचा है ना, रिमेनिंग जो बचा पूरा वो क्या, उसको मैंने S3 बोल दिया। अब मैं क्या करूँगा, पार्शियली S1, S2, S3 का अलग अलग सरफेस इंटीग्रेशन निकालूंगा और सभी को ऐड कर दूंगा, राइट। तो अगर इसका भी आंसर 4 पाई आ गया, इट मीन्स हमारा गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। ओके, क्लियर है, राइट। तो लेट अस स्टार्ट दिस। तो मैं सबसे पहले बात कर रहा हूँ बच्चों ओवर द सरफेस से S1, लेट अस टॉक ओवर द सरफेस S1। आप देखो S1 किसके अलोंग है बच्चों, जेड के अलोंग है, राइट। और इसका बेस किस में है, बेस है ना, ये देखो ये बेस पूरी तरीके से इसका किस में है, एक्स वाई प्लेन में है, ध्यान रखना है ना। ये एक्चुअली ये ऐसा है, अगर आपको नॉलेज हो तो ये थोड़ा सा ऐसा डॉटेड है ना, ये दिख नहीं रहा है लेकिन ये सर्कुलर है, पूरा एक्स वाई प्लेन में जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए डी एस मेरे पास क्या हो जाएगा बच्चों, डी एक्स डी वाई है ना, प्रीवियस लेक्चर से अपन ने देखा था बेस जिस प्लेन में होता है उसके हिसाब से डी एस डिसाइड करते हैं। तो डी एस विल बी वॉट, इट इज डी एक्स डी वाई, राइट। अच्छा, इस फेस का, इस सरफेस का फेस ऑनवर्ड्स है, अपवर्ड्स है, जेड के अलॉन्ग है, और जेड के अलॉन्ग यूनिट वैक्टर क्या होता है, के कैप होता है, जेड के अलॉन्ग यूनिट वैक्टर के कैप होता है। सो दिस एन कैप विल बी इक्वल टू के कैप, एन कैप हियर विल बी इक्वल टू वॉट, के कैप। और यहां इस सरफेस के लिए जेड की वैल्यू मेरे पास क्या है, तो दिस इज जेड इक्वल टू वन। ओके, तो सबसे पहले तो मैं बात करूं किसकी, एफ वेक्टर डॉट एन कैप की बात करूं। ओके, एफ वेक्टर क्या था, व्हाट वाज द एफ वेक्टर, ओके, एफ वेक्टर मेरे पास था, एफ वेक्टर वाज इक्वल टू एक्स आई कैप, यस, एक्स आई कैप माइनस वाई जे कैप, राइट, और क्या था बच्चों, प्लस से जेड स्क्वायर माइनस वन के कैप। देख लो क्वेश्चन एक बार, क्लियर कर लो, फिर यही था ना, मैं एक मिनट, यस, प्लस जेड स्क्वायर, राइट। ओके, तो ये डॉट एन कैप मीन्स क्या हो जाएगा, डॉट के कैप हो जाएगा, ठीक है। एफ वेक्टर डॉट एन कैप मीन्स क्या हो जाएगा, दिस इज राइट। ओके, सो हियर द सेम वैल्यू के डॉट के इक्वल टू व्हाट, जेड स्क्वायर माइनस वन, बट जेड इक्वल टू, राइट बच्चों, बट व्हाट वी आर गिवन, जेड इक्वल टू वन, वी आर गिवन व्हाट, जेड इक्वल टू वन। तो जेड इक्वल टू वन होने के कारण क्या हो जाएगा बोलो, जेड इक्वल टू वन अगर मैं उठा के रख दूंगा यहाँ पे, ठीक है, जस्ट वेट एक सेकंड बच्चों, ठीक है, जेड इक्वल टू वन हो जाने के कारण क्या हो जाएगा ये पूरी वैल्यू, यस, ये जेड इक्वल टू वन होने के कारण पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। सो आर दिस से यू कैन से दिस सरफेस इंटीग्रल एस वन ऑफ एफ वेक्टर डॉट एन कैप डी एस की वैल्यू क्या हो गई, जीरो हो गई, ठीक है। ये वैल्यू क्या हो गई बच्चों, जीरो, आराम से देख लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। फर्स्ट सरफेस के अलोंग पूरी वैल्यू क्या हो गई, सरफेस इंटीग्रल की जीरो हो गई। ओके, नाउ हियर लेट अस टॉक अबाउट अलोंग द सरफेस एस टू, सेम चीज को मैं किसके बात करूंगा, रिस्पेक्ट में एस टू के रिस्पेक्ट में, ठीक है। ओके, तो नाउ अलोंग द सरफेस एस टू, जस्ट वेट, ओके, तो एस टू में क्या हो जाएगा, एस टू में, एस टू मतलब ये वाला सर्कुलर वाला पोर्शन, राइट। तो एस टू में भी आपका डी एस तो वही रहेगा, एन कैप इस बार क्या हो जाएगा, माइनस के कैप हो जाएगा, ठीक है, और जेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, योर जेड हियर विल बी इक्वल टू व्हाट, ठीक है। सो दिस सरफेस इंटीग्रल हियर, सबसे पहले एफ वेक्टर डॉट एन कैप हियर विल बी इक्वल टू क्या, एफ वेक्टर की वैल्यू फिर से कितनी थी, तो दिस वॉज एक्स आई कैप माइनस वाई जे कैप, ओके, प्लस जेड जेड माइनस वन, जेड स्क्वायर माइनस वन, हाँ, जेड माइनस, जेड स्क्वायर माइनस वन के कैप, ओके, डॉट के कैप, माइनस के कैप, यस, माइनस के कैप, नो प्रॉब्लम, माइनस के कैप, ओके, तो ठीक है। अगेन बाय अप्लाइंग प्रॉपर्टी दिस इज व्हाट, दिस इज माइनस ऑफ जेड स्क्वायर माइनस वन, बट अगेन जेड इक्वल टू जीरो, तो जेड इक्वल टू जीरो, दिस विल बी वन, दिस विल बी कंप्लीटली वन। सो दिस सरफेस इंटीग्रल हियर एस टू
f vector dot n cap ds, n cap ds here will be what? S2 के along surface integral क्या हो जाएगा? तो okay, आराम से. ds की जगह क्या है? dx dy. आराम से बच्चे बात कर रहा हूँ. dx की जगह पे क्या है मेरे पास? dx और dy है ना. तो double integration की property से आपको पता होगा, right? Okay, हालांकि जरूरत नहीं. ये मैं direct अगर value रख दूँ तो कितना हो जाएगा? S2 f vector dot n cap की जगह पे 1 और ds. मतलब सिंपल आप बोल सकते हो क्या कि दिस इज सरफेस इंट्रीगल ऑफ ds, है ना. और सरफेस किसका था बच्चों? सर्कुलर. तो सरफेस इंट्रीगल एक्चुअली एरिया बताता, राइट. तो इस ये बेस s2 क्या था? बेस यानी सर्कल था. तो सर्कल की एरिया क्या होती है? इट इज पाई r स्क्वायर. तो ये एक्चुअली एरिया बता रहा है अपने को, है ना. सरफेस इंट्रीगल ये अपने को पूरी एरिया बता रहा है. तो इसकी टोटल वैल्यू कितनी हो जाएगी? पाई. अच्छा, और इस सर्कल की, सर्कल क्या था मेरे पास? सर्कल वॉज इन द बेस, इट वॉज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू 4. तो सर्कल की एरिया है ना, इसको आराम से लिख दो, दिस इज पाई, राइट. रेडियस कितना था इसका? 2. एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू जेड स्क्वायर मतलब 1 का स्क्वायर, राइट, सॉरी 2 का स्क्वायर. तो रेडियस आर इक्वल टू 2 था यहाँ पे. तो इट दिस इज इक्वल टू 2 का स्क्वायर मीन्स विल बी इक्वल टू 4 पाई हियर. ओके बच्चों, क्लियर है? सर्कल यही था ना? यस, राइट, 4 पाई. ओके, से दिस इक्वेशन नंबर सेकंड, है ना. इसके पहले जो जीरो आया था उसको इक्वेशन नंबर 1 बोल देंगे. तो मैंने ये ऊपर का सरफेस और ये नीचे का सरफेस, इन दोनों का सरफेस इंटीग्रल निकाल दिया बच्चों, क्लियर है. अब मैं ये कर्व्ड सरफेस जो है, ये कर्व्ड सरफेस जो है S3 है, मैं इसके ओवर इंटीग्रेशन निकालूंगा, है ना, और तीनों को लास्ट में ऐड कर दूंगा. तो लास्ट में जो वैल्यू आएगी, ठीक है ना, दैट वैल्यू विल बी, दैट वैल्यू शुड बी इक्वल टू ओवर वॉल्यूम इंटीग्रल, राइट. ओके, सो लेट अस सी. राइट, तो लेट अस सी द, ओके, सरफेस इंटीग्रल ओवर कर्व्ड सरफेस S3. तो मैं बात कर रहा हूं ओवर, ओवर सरफेस, ओवर सरफेस दिस S3, S3 के अलोंग बात कर रहा हूं मैं, राइट. S3 के अलोंग बात कर रहा हूं बच्चों, राइट. तो S3 के अलोंग मैं डायरेक्ट नहीं बोल सकता कि ये किस सरफेस में आ रहा है ना. कुछ कुछ हिस्सा इधर आ रहा है, कुछ हिस्सा बैक साइड, कुछ हिस्सा सामने साइड, ठीक है. तो ऐसी कंडीशन में मैंने बोला था कि आप n कैप के लिए क्या यूज कर लेंगे, है ना. n कैप की वैल्यू ग्रेड f अपॉन मॉड ग्रेड f, याद करो. तो मेरे पास f थ्रू आउट सर्कल का सरफेस है. तो दिस इज x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर माइनस 4. तो मुझे n कैप निकालना पड़ेगा. n कैप के लिए मैंने इस कंडीशन में क्या बताया था? दिस इज ग्रेड f अपॉन मॉड ग्रेड f, है ना. क्योंकि आप इसको फिक्स नहीं कर सकते कि एक्चुअल सरफेस कहाँ पे है, उस कंडीशन में हम ये वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, ग्रेड एफ अपन मॉड ग्रेड एफ. तो कितना हो जाएगा? दिस इज आई डेल एफ अपन डेल एक्स प्लस जे डेल एफ अपन डेल वाई प्लस के डेल एफ अपन डेल जेड, और नीचे इसी का इनके कोफिशिएंट का स्क्वायर, ठीक है. ओके, वो तो मैं देख लूंगा. चलो तो सबसे पहले डेल एफ अपन डेल एक्स मीन्स दिस इज 2x i कैप, राइट. डेल एफ अपॉन डेल वाई मीन्स 2y प्लस डेल एफ अपॉन डेल जेड मीन्स 0. और ये नीचे कितना हो जाएगा? 2x होल स्क्वायर प्लस 2y होल स्क्वायर, 2x होल स्क्वायर प्लस 2y होल स्क्वायर, क्लियर है. ओके, तो दिस फाइनल वैल्यू विल बी 2x i कैप प्लस 2y j कैप डिवाइडेड बाय 2 का स्क्वायर बाहर निकाल लोगे 2 हो जाएगा. दिस इज x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर. सिंपली दिस इज वॉट? एक्स आई कैप प्लस वाई जे कैप अपॉन दिस रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. बट एज यू नो गाइज, रूट दिस, सॉरी, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू गिवन 4. तो यहाँ 4 हो जाएगा. तो दिस कंप्लीट वैल्यू हियर विल बी एक्स आई कैप प्लस वाई जे कैप अपॉन 2. ओके, दिस कंप्लीट वैल्यू हियर विल बी वॉट? एक्स आई कैप प्लस वाई जे कैप अपॉन 2. ओके, ये किसकी वैल्यू आई? ग्रेड एफ की वैल्यू आई. ओके, सो तो दिस हियर से सरफेस इंटीग्रल S3 f वेक्टर डॉट n cap ds हियर विल बी व्हाट? सो ओके, अभी मैं सरफेस S3 को लिख देता हूँ एज इट इज, f वेक्टर डॉट n वेक्टर.
एफ वेक्टर क्या था मेरे पास, एफ वेक्टर दोबारा लिख देता हूँ क्या था, इट वाज एक्स आई कैप वाई जे कैप प्लस जेड स्क्वायर माइनस वन के कैप ओके और डॉट एन कैप डी एस को. डॉट एन कैप मीन्स वॉट, एन कैप मीन्स वॉट, दिस इज से एक्स आई कैप प्लस वाई जे कैप बाय टू डी एस. ओके क्लियर है, एन कैप की जगह पे मैंने उसकी वैल्यू रख दिया. ठीक है, इसको सिंप्लीफाई कर लिया, सॉल्व कर लिया बच्चों, तो आई डॉट आई वन जे डॉट जे वन की प्रॉपर्टी से दिस विल बी हियर एस थ्री से एक्स स्क्वायर ओके माइनस वाई स्क्वायर बाय टू डी एस. ओके ठीक है, एस थ्री में एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर बाय टू डी एस. अच्छा, इसको इंट्रीगेट करना थोड़ा सा टीडियस रहेगा, तो मैं क्या करूंगा, इसको सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट की मदद ले लूंगा बच्चों. तो सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में कन्वर्टिंग दिस इनटू सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट, और यू कैन से पुट एक्स इक्वल टू आर कॉस थीटा, वाई इक्वल टू आर साइन थीटा, जेड इक्वल टू जेड, है ना. तो ये कन्वर्जन ऑफ डबल इंट्रीग्रेशन इनटू सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में आपने पढ़ा होगा ठीक है, कि यहाँ पे जो डी एस है तब डी एस इक्वल टू आर डी थीटा डी जेड हो जाएगा बच्चों. वैसे तो आपने पढ़ा होगा कन्वर्जन में, तो पूरा पूरा जो जैकोबियन की मदद से कन्वर्जन क्या हो जाता है, आर डी थीटा डी जेड डी फाई हो जाता है. ठीक है, आर डी थीटा डी जेड, है ना, आर डी आर डी थीटा डी जेड कुछ ऐसा हो जाता है, राइट. वो कैलकुलेट करते हैं अपन जैकोबियन मदद से, लेकिन यहाँ पे सिंस आर थ्रू आउट फिक्स है, आर वेरी नहीं हो रहा है थ्रू आउट, यहाँ कहीं पे भी देख लो थ्रू आउट सर्कल ही बनेगा और सर्कल की रेडियस टू है, तो आर वेरी नहीं हो रहा है, इसलिए डी एस को मैंने क्या कर दिया, आर डी थीटा डी जेड लिख दिया. ओके क्लियर है. और जैसा कि आप देख सकते हो, मैंने सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट के बारे में थोड़ा सा बताया था, ये यहाँ पे राइट हैंड साइड में एक्स एक्सिस के राइट डायरेक्शन में थीटा बनता है, और थीटा यहाँ से लेकर के पूरा राउंड ऑफ घूम सकता है. तो थीटा की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक हो जाएगी, वैल्यू वेरी यहाँ पे हो जाएगी, थीटा विल बी, थीटा की वैल्यू जो है विल बी फ्रॉम जीरो टू टू पाई हो जाएगा थीटा की वैल्यू. ठीक है बच्चों, और जेड कहाँ से कहाँ तक मुझे दिया है, जेड तो मुझे दिया है फ्रॉम जीरो टू वन, जेड यहाँ से यहाँ तक लेकर के कहाँ तक वैल्यू हो जाएगा, यहाँ पे जीरो है और ऊपर मैक्सिमम कहाँ जा रहा है वन. ठीक है, अच्छा ये पूरी इन्फॉर्मेशन अगर मैं यहाँ पे उठा के रख देता हूँ, तो मेरा जो सरफेस इंटीग्रल है अब वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये थोड़ा सा देखिए आप, राइट. सो ऑन पुटिंग दिस वैल्यू हियर, ठीक है आराम से, ठीक है, ये जैकोबियन की प्रॉपर्टी से होता है, ठीक है ना, ये तो कई बार देख चुके हैं. ठीक है, सो ठीक है, पुटिंग दिस प्रॉपर्टी, तो दिस, पुटिंग दिस वैल्यू हियर, तो दिस इज एस थ्री से एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर अपॉन टू डी एस. ओके, तो मैं अब क्या कर रहा हूँ बच्चों, मैं जेड और थीटा की वैल्यू, तो थीटा इज फ्रॉम जीरो टू टू पाई एंड जेड इज फ्रॉम वेयर टू वेयर, जेड इज फ्रॉम जीरो टू वन. ठीक है, ओके, और क्या लिख दिया मैंने, एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर की जगह पे एक्स की जगह पे क्या, आर स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा माइनस आर स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, ओके बाय टू. ठीक है, एंड इन प्लेस ऑफ डी एस दिस इज आर राइट डी थीटा डी जेड. ओके, तो बच्चों आर थ्रू आउट क्या है, रेडियस थ्रू आउट क्या है, टू है, तो रेडियस में है ना, रेडियस में टू लिख देता हूँ यहाँ पे. ठीक है, और कॉमन ले लेता हूँ, तो देखो क्या हो जाएगा, पहले तो इस टू से टू कैंसिल कर दो, आर स्क्वायर मतलब क्या, फोर, आर टू है ना, तो टू का स्क्वायर यानी फोर बाहर निकाल लिया, तो टोटल वैल्यू किस में कन्वर्ट हो जाएगी, जीरो टू टू पाई जीरो टू वन, दिस इज सिंपली कॉस स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ओके डी थीटा डी जेड, डी थीटा डी जेड. ओके ठीक है, एक बार देख लो बच्चों, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं, मैंने सिंपल कन्वर्जन कर दिया, सिंपल कन्वर्ट कर दिया मैंने सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में. ओके राइट, चलो, तो इसमें जेड की जगह जेड, थीटा की जगह थीटा, या यू कैन से फोर
से 0 टू 2 पाई, राइट। और मैं अगर z का यूज करता हूं तो z हो जाएगा, लिमिट विल बी फ्रॉम 0 टू 1, देन दिस इज व्हाट, cos स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा एज इट इज, देन दिस इज d थीटा, ओके। z की जगह 1 हो जाएगा तो डायरेक्टली दिस विल बी 4 0 टू 2 पाई cos स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, दिस इज सिंपली cos 2 थीटा d थीटा, है ना। ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले से देख लेना, cos स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा विल बी सिंपल cos 2 थीटा, ओके, ठीक है, राइट, ओके। तो ये cos 2 थीटा, cos 2 थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है बच्चों, cos 2 थीटा का इंटीग्रेशन sin 2 थीटा अपॉन 2, राइट। तो ये पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, राइट, 4 है, दिस इज sin 2 थीटा अपॉन 2, एंड योर लिमिट विल बी फ्रॉम वेयर टू वेयर, तो 0 टू 2 पाई, लिमिट विल बी फ्रॉम 0 टू 2 पाई, ओके। 2 को बाहर निकाल दो तो 2 हो जाएगा, ठीक है, वैल्यू रख दो sin 4 पाई 0, 0 पे 0, तो द कंप्लीट आंसर इज 0। हियर अगेन इट्स वैल्यू इज इक्वल टू 0, ये थर्ड इक्वेशन हो गया, राइट। तो देखो पूरा सरफेस में S1 के अलॉन्ग इंटीग्रेशन कर लिया, S2 के अलॉन्ग कर लिया और S3 के अलॉन्ग कर लिया, टोटल वैल्यू मैं जोड़ दूंगा, टोटल वैल्यू ऐड कर लूंगा, तो ऑन एडिंग 1, 2 एंड 3, ओके, वैल्यू ऐड कर लूंगा 1, 2, 3, तो मतलब ठीक है, ऐसा मैं बोल रहा हूं कि S1 F वेक्टर डॉट n कैप ds प्लस S2 F वेक्टर डॉट n कैप ds प्लस S3 F वेक्टर डॉट n कैप ds, ये पूरी वैल्यू मैंने ऐड कर लिया, ठीक है। तो S1 के लिए मेरे पास 4 पाई था, S2 मेरे पास 0 था, ये भी मेरे पास 0 था, तो द कंप्लीट आंसर इज 4 पाई। और देखो बच्चों मैंने वॉल्यूम इंटीग्रल के थ्रू भी जा करके और सेम आंसर दिया था, वॉल्यूम इंटीग्रल में भी मैंने सेम आंसर दिया था 4 पाई, मतलब मेरे पास क्या हो गया, अगर मैं मेरी बात को कंक्लूड करूं यहां पे, राइट, मेरी बात को कंक्लूड करूं यहां पे, तो मेरी टोटल वैल्यू क्या हो गई, इट मींस जो टोटल सरफेस इंटीग्रल था एफ वेक्टर डॉट एन कैप डी एस, वो किसके बराबर हो गया, वॉल्यूम इंटीग्रल ऑफ डाइवर्जेंस एफ डी वी, जो कि 4 पाई के बराबर था, ओके। हेंस आवर गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम इज वेरीफाइड हियर, ओके। तो कुछ नहीं, स्फेरिकल कोऑर्डिनेट, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट, कार्टेशियन से सिलेंड्रिकल, कार्टेशियन से स्फेरिकल, इनका कन्वर्जन है जैकोबियन की मदद से, वो कर लेते हैं अपन और वैल्यू रख देते हैं ना। हमें देखना पड़ता है कि ये जो हमने नए पैरामीटर्स सेट किए हैं इनकी क्राइटेरिया का है क्या है, ये कहाँ से कहाँ तक वेरी हो रहे हैं, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में रख दिया, ठीक है ना, और ये मेरा आंसर जस्टिफाई हो गया, ओके, ठीक है। तो ये दो एग्जांपल्स मैंने करवा दिए, ठीक है, थैंक यू सो मच। नेक्स्ट लेक्चर में मैं स्टोक्स थ्योरम की बात करूंगा बच्चों, राइट। स्टोक्स थ्योरम विल बी रिलेशन बिटवीन लाइन इंटीग्रल एंड सरफेस इंटीग्रल, ठीक है, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, तो एक दो एग्जांपल और उसका भी मैं करवा दूंगा, ठीक है, थैंक यू, ओके।